आएगी क्या? तो देखते हैं, चेक करते हैं। ओह नो, ये तो ब्लैक हो गई। ये तो सरप्राइज हो गया। ये तो जादुई मुझे पानी दिखाई दे रहा है। और ग्रीन का दरवाज़ा को ओपन करते हैं अपन। तो ये हमने ग्रीन दरवाज़ा ओपन किया और इसमें से ग्रीन कलर में गई। और देखते हैं कौन सी बन के निकलेगी इसमें से। ग्रीन निकलेगी कि वाइट ही? ओह मैजिक, ये तो ग्रीन ही निकली। वेरी गुड। अब देखते हैं लाल वाला खोलते हैं, कहते हैं रेड। तो रेड वाले दरवाजे को हमने ओपन किया और ये कार गई। ओह नो। अब ये बताइए कार मैजिक की कि पानी मैजिक का है? ओह ये तो रेड निकली। वेरी गुड। तो ये देखिए हमारी जादुई कार है। तो कमेंट